अरे बाबा, ये देखो बेबी को तो बाली के अंदर दफना दिया है इन सुपरमैन ने। ओ नो सुपरमैन, तुम लोग बुरे हो। ये देखो, ओ नो ये सब क्या है। ओ नो, इतना सारा बाली के अंदर सुपरमैन ने दफना दिया है। ओ नो, यहाँ पर तो 5 सुपरमैन है और ये देखो 5 के पास में ये देखो कुछ कुछ दफनाना है। ओ नो, और ये देखो बेबी, बेबी तुम रो मत रो मत, तुम्हें बचाने के लिए मैं कुछ हथियार ले आता हूँ। ओ नो, ये देखो सुपरमैन। तो चलो हम हथियार ढूंढते हैं, चलो चलो और हथियार ढूंढते हैं। ओ नो, ये देखो, ये तो डंपर का ऊपर में ये देखो, ये तो एक गोली है। तो चलो इस गोली को लेते हैं और ये देखो सुपरमैन को, सभी सुपरमैन को तो मारते हैं। तो चलो पहले इसको मारते हैं, चलो चलो चलो। और ये देखो, इसको तो हमने मार दिए हैं इस सुपरमैन को। चलो और इसको भी मारते हैं, चलो चलो चलो। और ये देखो, इसको भी हमने मार दिए हैं। तो चलो अब इसको मारते हैं। ये देखो, ओ नो, ये देखो बेबी को भी दफना दिया है। चलो चलो चलो। और ये देखो, इसको भी हमने मार दिए हैं। चलो चलो, अब ये देखो रेड कलर का है। चलो चलो, इसको भी मारते हैं। चलो चलो चलो। और ये देखो, इसको भी हमने मार दिए हैं। चलो चलो, अब इसको मारते हैं। चलो चलो चलो। और ये देखो, हमने तो 5 सुपरमैन को तो मार दिए हैं। और यहाँ पर गन तुम हो। ओ नो, ये तो मैं 5 सुपरमैन को तो मार दिए हैं। ओ नो, चलो सुपरमैन तुम लोग आ जाओ, तुम लोग को यहाँ पर हम रखते हैं, यहाँ पर। ओ नो, ये सुपरमैन तो बुरा है। ओ नो, अरे हमने तो गोली से इसको मार दिए हैं। ये देखो, ये तो येलो कलर का सुपरमैन है और ये देखो, ये तो रेड कलर है। ओ नो, और ये देखो यहाँ पर क्या है। ओ नो, ये देखो, ये क्या। तो चलो इसको खुदाई करके देखते हैं, ये क्या चीज है। तो चलो चलो। ओ नो, ये देखो, ये क्या है। ओ नो, ये देखो, ये तो जेसीबी है। तो चलो इस जेसीबी से खुदाई करके देखते हैं यहाँ पर क्या है। चलो चलो चलो, यहाँ पर खुदाई करके देखते हैं। ओ नो, ये देखो, ये तो कितना प्यारा मुर्गा और बाली के अंदर दफना दिया था। ओ नो, कितना प्यारा व्हाइट कलर का मुर्गा। तो चलो मुर्गा तुम यहाँ पर रहो। तो चलो और भी जेसीबी से खुदाई करके देखते हैं यहाँ पर क्या है। चलो चलो चलो। ओ नो, और ये देखो, ये क्या है। चलो चलो चलो, इसको भी पूरे खुदाई करके देखते हैं। ओ नो, ये तो येलो कलर का है। चलो चलो, इसको भी पूरे खुदाई करके देखते हैं इसको। चलो चलो चलो, इसको पूरे खुदाई करके देखते हैं। ओ नो, ये देखो, ये तो हाथी है। ये देखो, ये हाथी तो ढोल बजा रहा है। चलो चलो हाथी तुम यहाँ पर रहो। चलो चलो, अरे ये देखो, ये तो बेबी है। चलो चलो, इसको भी खुदाई करते हैं। चलो चलो चलो, इस बेबी को पूरे खुदाई करके देखते हैं। ये चलो चलो चलो। और ये देखो, ओ नो, ये देखो, बेबी का तो सिर ही नहीं है। ओ नो, ये बेबी का सिर किसने ले गया। चलो चलो, इस बेबी को यहाँ पर रखते हैं। चलो चलो और भी देखते हैं। और ये देखो, ये क्या है। चलो चलो, जैसे भी तुम खुदाई करो इसको भी। चलो चलो चलो। ओ नो, यहाँ पर तो सुपरमैन ने तो सभी को तो दफना दिया था बाली के अंदर। ओ नो, कितना सारा टॉय। और ये देखो, ये मुझे लगता है कि डंपर है। ये देखो, ये तो छोटा डंपर है। चलो चलो डंपर तुम यहाँ पर रहो। चलो चलो, और ये देखो, ये क्या है। चलो चलो, इसको भी खुदाई करके देख लेते हैं, ये क्या चीज है। ओ नो, और ये देखो, ये भी बाहर आ रहा है। चलो चलो, और ये तो व्हाइट कलर का है। चलो चलो, इसको निकाल लेते हैं। और ये देखो, ये तो कितना प्यारा पक्षी है। ये देखो, और बाली के अंदर था दफनाना। ओ नो, और ये देखो सुपरमैन। चलो चलो, इन सुपरमैन को डंपर से और जंगल की तरफ छोड़ देना है इसको। चलो चलो, हम डंपर देख लेते हैं। और ये देखो डंपर, और डंपर के ऊपर में ये देखो, ये क्या है। ओ नो, और ये देखो, ये तो बेबी का सिर है। चलो चलो, बेबी का सिर तुम यहाँ पर लो और तुमको लगा देना है बाद में। और ये देखो, इतना सारा सुपरमैन। चलो चलो, इसको लोड कर देते हैं डंपर के ऊपर में। चलो चलो चलो, और इसको जंगल की तरफ छोड़ देना। चलो चलो चलो, और ये देखो, दोनों को तो हमने तो लोड कर दिए हैं। और ये देखो दोनों, चलो चलो, इसको भी लोड कर देते हैं। चलो चलो चलो, और ये देखो एक बच्चा है। चलो चलो, और ये देखो, हमने तो 5 सुपरमैन को तो लोड कर दिए हैं। और ये देखो, ये तो हमारा गान है। चलो इस गान को भी ये यहाँ पर रख देते हैं डंपर के ऊपर में। आप इस डंपर को ले चला जाते हैं यहाँ से। और ये देखो, डंपर तो ले चला गया। और ये देखो, हमारा तो कितना सारा टॉय मिला हमें। ये देखो, ओ नो, कितना प्यारा मुर्गा। ये देखो, कितना प्यारा मुर्गा मिला। ओ नो, और ये देखो, ये तो पक्षी है। और ये देखो, ये तो छोटा डंपर है। और ये देखो, ये तो एक एलिफेंट है। और ये देखो, ये तो कितना प्यारा जेसीबी। और ये देखो बेबी। चलो चलो, इस बेबी का तो सील लगाना पड़ेगा हमें। और ये देखो, इसको तो
बूम, ये देखो बेबी का तो सिर लग चुका है। ये देखो कितना प्यारा बेबी, और बेबी तो यहाँ पर दफनाना था। और नो, कितना सारा टॉय को सुपरमैन ने दफना दिया था, बहुत सारा टॉय। ये देखो, चैनल में नए हो तो जल्द सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो। ये देखो कितना सारा टॉय था इस वाले के अंदर, बहुत सारा टॉय। ये देखो